अस्सलाम वालेकुम आज मैं हाज़िर हूँ अपनी नई रेसिपी के साथ आज हम बनाएंगे मसालेदार अंडे और अब मैं आपको बताऊँगी कि उनके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है मसालेदार अंडे बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसमें सबसे पहले हमें चाहिए ऑयल एक कप ऑयल है मेरे पास और एक बड़ा प्याज़ है जिसको मैंने चॉप कर लिया और साथ छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट है साथ दो टमाटर है जिनकी मैंने प्यूरी बना ली है और इसमें मैंने एक हरी मिर्च भी ग्राइंड की है और गार्निशिंग के लिए साथ सारा धनिया है और मसालों में जो तो चीज़ें हमारे पास जाएंगी वो है एक चम्मच नमक और ये सब जितने भी मसाले हैं ये सब छोटे चम्मच हैं क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी अंडे नहीं बनाने और एक चम्मच है इसमें लाल मिर्च छोटा और एक चम्मच हल्दी एक चम्मच सूखी मेथी एक चम्मच सूखा धनिया पिसा हुआ और एक चम्मच ज़ीरा और एक छोटा चम्मच काली मिर्च और इसके लिए मैंने ले लिए हैं सात अदर अंडे और इनको मैंने थोड़ा सा हार्ड बॉयल कर अपनी रेसिपी स्टार्ट और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें ऑयल और, और प्याज डाल के मैंने इसको बेची पर रख दिया और अब हम इसको स्टार्ट करते हैं इसको आपने बिल्कुल लाइट सा गोल्डन करना है ज्यादा गोल्डन नहीं करना बिल्कुल इस तरह से ये लाइट गोल्डन सा होगा तो फिर हम इसमें डाल देंगे लत्ता का पेस्ट अब इसमें हम डालेंगे टमाटर टमाटर डाल के इसको हल्का तो सा पकाएंगे टमाटर एक मिनट पकाने के बाद हम इसमें सारे जितने भी मसाले मैंने आपको बताए हैं वो ऐड करेंगे मसाले मैंने इसमें सारे ऐड कर दिए हैं। एक से डेढ़ मिनट तक हम इसको पकाएंगे। अच्छा सा जब इसका ऐसे ऑयल सेपरेट हो जाएगा फिर इसमें एक कप मैं छोटा पानी का डाल के इसको पाँच मिनट के लिए पकने के लिए रख दूंगी पाँच मिनट के लिए अब इसको मैंने पकने के लिए रख दिया कवर करके अब तो तो हम इसको चेक करेंगे देखिए इसका ऑयल सेपरेट हो गया थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डालेंगे इसको मिक्स करेंगे और अब इसमें हम अपने अंडे शामिल करेंगे अंडे मैंने इसमें शामिल कर दिए अब इसको पाँच मिनट और पकाएंगे जैसे दम पे रखते हैं वैसे और ये रेडी हो जाएगी अब हम इसको चेक करते हैं ये मसालेदार अंडे बिल्कुल हो गए हैं रेडी अब हम इनको प्लेट में सर्व करते हैं ये आज की रेसिपी मेरी रेडी है आप इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी छोटी सी रेसिपी थी आज की नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़